सुबह का समय मंदिर के बाहर सीढ़ियों पर एक शरारती बंदर बैठा है। पीछे घंटियों की आवाज और लोग पूजा में व्यस्त बंदर ध्यान से देखता है। एक पुजारी केले से भरी टोकरी लेकर आ रहा है। बंदर की आंखों में चमक आ जाती है। बंदर मंदिर के दरवाजे के पास उछल कूद करता है, लोगों को हंसाने के लिए नाच शुरू करता है। पुजारी मुस्कुराता है, बंदर को देख खुश होता है और उसे एक केला देने आगे बढ़ता है। जैसे ही पुजारी झुकता है, बंदर फुर्ती से पूरी टोकरी उठाकर भाग जाता है। लोग हक्का बक्का रह जाते हैं। पुजारी के चेहरे पर हैरानी। बंदर पेड़ की ऊंची डाल पर बैठा है, केले खाते हुए मजे से हंस रहा है। बंदर कहता है, कला और दिमाग दोनों काम आए, और कैमरा झूम आउट होता है। सूरज चमक रहा है।